إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے انتہا شکر و احسان ہے کہ جس کی توفیق سے ہم سب سیرت رسول کو سننے سنانے اور پڑھنے پڑھانے کے لیے یہاں جمع ہوئے ہیں۔ کل کے درس میں ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے پہلے عرب کا جو ماحول تھا، عرب کے جو حالات تھے، اس پر مختصراً روشنی ڈالی تھی، اور آج کے درس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش اور پیدائش کے بعد کے حالات پر انشاءاللہ تعالی روشنی ڈالی جائے گی۔ دیکھیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت اور آپ کی پیدائش سے پہلے مکے میں دو عظیم واقعے ہوئے، اور یہ دو واقعے حقیقت میں یوں کہنا چاہیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت اور آپ کی پیدائش کی جانب، قدرت کی جانب سے ایک اشارہ تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد اور دنیا میں آپ کے آنے کی تمہید کے طور پر قدرت نے دنیا والوں کو دو عظیم نشانیاں دکھائی۔ جسٹ آپ کی ولادت سے پہلے سب سے پہلا واقعہ یہ ہوا کہ زمزم کا کنواں دریافت ہوا۔ آب زمزم حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے تک اس کی تاریخ لوٹتی ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کے زمانے کے بعد جب بعد کی نسلیں آئیں، مکہ جو ہے ویران ہو گیا تھا، اور نتیجے میں زمزم کا جو کنواں تھا، زمزم کا کنواں، اس کے علامات، اس کے نشانات مٹ چکے تھے۔ کوئی نہیں جانتا تھا کہ زمزم کا کنواں کہاں تھا، بس یہ تھا کہ مکے میں ایک کنواں تھا جسے زمزم کہا جاتا تھا، جو ابراہیم علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام کے دور میں جہاں سے پانی نکلا کرتا تھا، سارا مکہ اس سے سیراب ہوتا تھا۔ کوئی نہیں جانتا تھا کہ مکے میں اس کا مقام کہاں ہے، وہ جگہ کہاں ہے جہاں کے زمزم کا کنواں پایا جاتا تھا۔ پیارے نبی کی ولادت اور آپ کی پیدائش جیسے قریب ہوئی، قدرت نے یہ انتظام فرمایا کہ زمزم کا کنواں مکے والوں نے دریافت کر لیا۔ کیسے دریافت کیا؟ دریافت اس طرح سے ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جد امجد اور آپ کے دادا عبد المطلب کو اللہ تعالیٰ نے خواب دکھایا،
और ख्वाब में उन्हें वो जगह बताई गई जहां के जमजम का कुआं पाया जाता है। अब्दुल मुत्तलिब ने उस मुकाम की खुदाई शुरू की जो ख्वाब में दिखाई, जो मुकाम के दिखाया गया था, तो वाकईतन जमजम के अलामात, जमजम की निशानियां, जमजम के आसार, जमजम के सबूत मिलने लगे। जब मक्के में ये खबर मशहूर हुई कि अब्दुल मुत्तलिब खुदाई कर रहे हैं और जमजम के प्रूफ मिलने लगे हैं उन्हें, और सारे लोग आ गए अब्दुल मुत्तलिब से मुजाहमत करने लगे और कहने लगे कि ये हमारा हक है, हम खुदाई करेंगे, क्योंकि जमजम को दरियाफ्त करना बड़े शरफ की बात थी, बड़ी इज्जत की बात थी। उन्होंने अब्दुल मुत्तलिब से आकर तकरार की, कहा कि हम तलाश करेंगे, हम खुदाई करेंगे, हम जमजम को दरियाफ्त करेंगे। बिलाखिर काफ़ी तकरार हुई, अल्लाह ताला ने एजाज अब्दुल मुत्तलिब के मुकद्दर में लिखा था, अल्लाह की ताईद अब्दुल मुत्तलिब के साथ रही। काफ़ी तकरार के बावजूद बिलाखिर जमजम की खुदाई का शरफ और एजाज अब्दुल मुत्तलिब ही को हासिल हुआ। और जब अब्दुल मुत्तलिब को ये एजाज हासिल हुआ, उन्होंने जमजम के कुएं को दरियाफ्त किया, खुदाई की, एक नज़र मानी उन्होंने, अल्लाह ताला से एक वादो पैमान किया उन्होंने। उन्होंने कहा कि अगर अल्लाह ताला मुझे ज़िंदगी में 10 बच्चे दे दे, 10 ऐसे बच्चे जो मेरे बॉडी गार्ड हों, मेरी हिफाजत करने वाले बच्चे, अगर 10 बच्चे अल्लाह दे देगा, उसमें से एक बच्चे को मैं अल्लाह के नाम पे कुर्बान करूँगा, ज़बह करूँगा। और अब्दुल मुत्तलिब को 10 बच्चे अल्लाह ने दे दिए। एक रिवायत के मुताबिक उन्हें 13 लड़के थे, एक रिवायत के मुताबिक 11 लड़के थे, एक रिवायत के मुताबिक 10, बहरहाल 10 औलाद तो हो गई। अब नजर पूरी करनी है उन्हें। उन्होंने अपने 10 बच्चों के नाम लिखकर कुरान डाला, और कुरान निकला तो किसका नाम निकला? अब्दुल्ला का नाम निकला। वो अब्दुल्ला जो आगे चलकर हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाप बनने वाले थे। अब्दुल मुत्तलिब ने अपनी नजर पूरी करने के लिए कुरान डाला तो अब्दुल्ला का नाम निकला। अब्दुल मुत्तलिब ने अपनी नज़र के मुताबिक हाथ में छुरी ले ली, अब्दुल्ला को लिटा दिया ज़बह करने के लिए। लोगों ने उन्हें बहुत समझाया, बहुत मना किया, इतना हसीनो जमील बच्चा, इतना समझदार बच्चा, ऐसा ना करें। अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, फिर मैं अपनी नज़र का क्या करूं, अल्लाह से जो मैंने वादा किया उसका क्या करूं। लोगों ने कहा कि एक काहिन औरत है, ज़रा उससे मशवरा कर लेना। अब्दुल मुत्तलिब उसके पास गए, उसने मशवरा दिया कि अब्दुल मुत्तलिब ऐसा करो, फिर कुरा डालो, एक कुरे में अब्दुल्ला, एक चिट्टी में अब्दुल्ला का नाम, दूसरी चिट्टी में 10 ऊंट का तज़करा, और देखो कुरा किसके नाम निकलता है। अगर ऊंटों के नाम वाली चिट्टी निकलती है, 10 ऊंट ज़बह कर दो, तुम्हारी नज़र पूरी हो जाएगी। लेकिन अगर अब्दुल्ला के नाम की चिट्टी निकले, तो 10 ऊंट के साथ फिर मजीद 10 ऊंट का इजाफा करो, 20 ऊंट हो जाए, फिर कुरा डालो। 20 ऊंट वाली चिट्टी निकल जाए तो 20 ऊंट को जबा कर दो, तुम्हारी नजर पूरी हो जाएगी। लेकिन अगर फिर अब्दुल्ला के नाम की चिट्टी आ गई, तो फिर 10 ऊंट का इजाफा करो, और 30 ऊंट एक तरफ, अब्दुल्ला एक तरफ। इस तरह उसने मशवरा दिया, और अब्दुल मुत्तलिब ने इस मशवरे पर अमल किया। कुरान डालते गए, पहली मर्तबे एक तरफ अब्दुल्ला, दूसरी तरफ 10 ऊंट, कुरान निकला अब्दुल्ला के नाम का, जबा नहीं कर सकते थे, 10 ऊंट का इजाफा किया। फिर कुरान डाला, एक तरफ अब्दुल्ला, दूसरी तरफ 20 ऊंट, कुरान निकला अब्दुल्ला के नाम का, अल्लाह अकबर। फिर 10 ऊंट का इजाफा किया, फिर कुरान डाला, एक तरफ अब्दुल्ला, दूसरी तरफ 30 ऊंट, नाम निकला फिर से अब्दुल्ला का। यहां तक कि कितने हो गए? 100 ऊंट हो गए। जब 100 ऊंट हो गए, उस वक्त जब कुरा डाला गया, तो 100 ऊंट वाली चिट्ठी उठी, तब अब्दुल मुत्तलिब ने ये 100 ऊंट भी जबह कर दिए। और अहले इल्म लिखते हैं कि अरबों में एक जान अगर कोई नाहक किसी का कत्ल कर दे, एक जान की दियत 10 ऊंट थी,
अब्दुल मुत्तलिब के इस वाकये के बाद से अरबों ने एक जान की दियत को 100 कर दिया। अगर कोई नाहक किसी की जान ले ले तो उसके बदले में उसे 100 ऊंट देना पड़ेगा मक्तूल के वारिसीन को। और इस्लाम ने भी इस कानून को तस्लीम किया। इस्लाम में भी अगर कोई नाहक किसी का खून करता है, असल बदला तो ये है कि उसको भी कत्ल किया जाए, लेकिन अगर मक्तूल के वारिसीन आधा माफ़ कर देते हैं तो उसके बदले 100 ऊंट दिए जाएं। जमजम के कुएं की दरियाफ्त एक बहुत बड़ी अलामत थी, बहुत बड़ी निशानी थी कुदरत की, और एक बहुत बड़ी तैयारी थी कुदरत की जानिब से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत, आपकी पैदाइश, आपकी बेसत, आपकी नबूवत और आपकी रिसालत के लिए। दूसरा वाकया जिसको हम ये कह सकते हैं कि वह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश की तमहीद, और वह दूसरा वाकया था जो मशहूर वाकया जिसे असहाबे फील का वाकया कहा जाता है, अब्रहा जो सनआ में जो है हफ्शा के बादशाह का गवर्नर था यमन में, उसने यमन में एक चर्च तामीर किया और उसने चाहा कि लोग जैसे काबतुल्ला का कस्द करते हैं, इरादा करते हैं, इस चर्च का लोग कस्द किया करें, इसका तवाफ किया करें। एक अरबी को गुस्सा आया, उसने जाकर उस चर्च के अंदर गिलाजत कर दी। अब्रहा को बहुत गुस्सा आया और उसने ठान ली कि खाना काबा को ढा देना है, मुनहदिम कर देना। बड़ा मशहूर वाकया है। वो अपनी फौज को लेके निकला जिस फौज में बड़े बड़े हाथी थे, और ये हाथी आए वादी मुहस्सर जो मीना और मुजदलिफा के दरमियान, इन्हें बिल्कुल मक्के से 5 किलोमीटर करीब, मक्का वहां से सिर्फ 5-6 किलोमीटर के फासिले पर, वहां पहुंचकर वो हाथी बैठ गए। वहां पहुंचकर वो हाथी बैठ गए। लाख उठाया जा रहा है पर वो हाथी नहीं उठ रहे। मक्के की सिमत चलने के लिए तैयार नहीं, और दूसरी सिमत चलाओ तो चलने के लिए तैयार। और बिलाखिर अल्लाह तबारक व तआला ने फैसला कर दिया। अल्लाह तआला ने परिंदों के झुंड भेजे और हर परिंदे के चोंच में और उसके पंजों में 3-3 कंकरियां होती थी, और वो कंकरियां जो उन पर बरसती थी, और हाथी जो है कुरान के अल्फाज में कासफ मकूल, खाए हुए भूसे की तरह हो गए। और अब्रहा भी यमन वापस लौटते लौटते रास्ते में हलाक हो गया। ये वाकया, इसकी खबर पूरे जजीरे अरब में, जजीरे अरब से बाहर भी गई, सारी दुनिया में ये खबर फैल गई इस वाकये की। इस तरह सारी दुनिया तक एक मैसेज गया, एक पैगाम गया कि ये खाना काबा, ये बैतुल्ला, ये अल्लाह का घर है, अल्लाह ने मौजिजाना तौर पर इस घर की हिफाजत की है। इसमें इशारा था कि अन करीब इस घर का निगहबान आने वाला है, इस घर का मुहाफिज आने वाला है, इस घर का जो असल मैसेज है तौहीद का, उस मैसेज का देने वाला पैगंबर आने वाला है। उस पैगंबर की विलादत और पैदाइश से पहले कुदरत की जानिब से यूं समझो कि एक ऐलान था ये वाकया। सारी दुनिया में इस वाकये की खबर फैल गई। खाने काबा के तकद्दस, खाने काबा की अजमत और खाने काबा के इस एजाज के चर्चे दुनिया वालों की जबानों पे थे। इसीलिए असहाबे फील का वाकया कहा जाता है। और आप सबको मालूम है बिल्कुल उसी साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई थी आमुल फील। जिस साल ये हाथी वालों का वाकया पेश आया था उसी साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई थी। और हजरात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी विलादत हुई आमिना की गोद में, आमिना के बतन से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई। 9 रबीउल अव्वल की तारीख थी, पीर का दिन था, और अंग्रेज़ी तारीख के एतबार से 20 अप्रैल या एक रिवायत के मुताबिक 22 अप्रैल 571-570 पर एक ईस्वी, 20 अप्रैल 570 पर एक ईस्वी या 22 अप्रैल 570 पर एक ईस्वी को मक्के में आफ्ताब रिसालत तुलू हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई। और आपकी विलादत के हवाले से 3 बातें बहुत ही ज्यादा काबिल जिक्र हैं। सबसे पहली बात जो आपकी पैदाइश और आपकी विलादत के हवाले से काबिल जिक्र है ये कि अल्लाह ताला ने आपको अरब के और मक्के के एक बहुत ही मुअज्जज़ घराने में पैदा किया।
दूसरे अल्फाज में अगर कहें तो आप बहुत ही आला हसब व नसब वाले थे। क्यों? देखो एक चीज हम आपको बता दें, अरबों के नजदीक हसब व नसब की बड़ी अहमियत थी। नसब, आज भी अरब अपने नसब को याद रखते हैं। हर अरबी के घर में आप देखेंगे उसका पूरा शजरा रहेगा, मेरा बाप कौन, उसके कितने भाई, हमारे दादा कौन, उसके कितने भाई, हमारे परदादा कौन, उनके कितने भाई, और कौन कहां जाकर बसे। अरब हमेशा से तारीख में और आज भी अपने खानदान की, अपने नसब की हिफाजत करने वाली कौम। उनके नजदीक वही शख्स लीडर बन सकता था, वही शख्स सरदार हो सकता था जो आला हसब नसब रखने वाला और ऊंचे खानदान से ताल्लुक रखने वाला हो। और हसब व नसब की अहमियत का अंदाजा आप इस बात से कीजिए, इंसान तो इंसान, वो अपने जानवरों का हसब व नसब भी याद रखते थे, अपने जानवरों का नसब याद रखते थे। घोड़े होते थे उनके पास और घोड़े का नाम होता था। अरबों के पास पूरा शजरा होता, मेरा ये जो घोड़ा है इसका बाप कौन, उसका बाप कौन, उसका बाप कौन, घोड़ों का नसब होता था। जो कौम जानवरों के नसब को इतनी अहमियत दे, वो अपने नसब को कितनी अहमियत नहीं देगी। नसब की बड़ी अहमियत थी उनके पास, और उसी की लीडरशिप को वो तस्लीम करते थे जो ऊंचे हसब और नसब वाला हो। नतीजे में अल्लाह तबारक व ताला ने अपने नबी, आखिरी रसूल, आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दौलत से, इस इनाम से नवाजा कि आप हसब व नसब के एतबार से बहुत ही ऊंचे थे। क्यों? कुरैश, कुरैश जो आपका कबीला है, कुरैश ये पूरे अरब का बहुत ही ऊंचा खानदान, और कुरैश की भी बहुत सारी शाखें, उनमें से खास तौर पे बनू हाशिम जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खानदान। सारे अरब में कुरैश की इमामत मुसल्लम थी और सारे कुरैश के कबाइल में बनू हाशिम की इमामत मुसल्लम थी, और अल्लाह ताला ने प्यारे नबी को इन्हीं कुरैश के अंदर और इन्हीं कुरैश की शाख बनू हाशिम के अंदर पैदा किया। प्यारे नबी ने सही मुस्लिम की इस हदीस में इसी जानिब इशारा करते हुए फरमाया कि इन अल्लाह अस्तफा किनानत मिन वुलद इस्माईल वस्तफा कुरैश मिन किनानत واصطفى بني هاشم من قريش واصطفاني من بني هاشم। क्या फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने? आपने फरमाया कि अल्लाह ताला ने इस्माइल अलैहिस्सलाम की जुर्रियत बहुत फैली, लेकिन अल्लाह ताला ने इस्माइल अलैहिस्सलाम की जुर्रियत से किनाना को मुंतखब कर लिया, किनाना का सिलेक्शन कर लिया। किनाना के बहुत सारे बच्चे थे, अल्लाह ने उसमें से कुरैश को सेलेक्ट कर लिया, कुरैश को चुन लिया। कुरैश के बहुत सारे बच्चे थे, अल्लाह ताला ने उसमें से बनू हाशिम को चुन लिया। बनू हाशिम के भी सैकड़ों अफराद थे, उसमें से अल्लाह ने मुझे चुन लिया, मुझे चुन लिया। पता चला कि अल्लाह आप नसब के एतबार से बहुत ही पाकीजा नसब, आपके नसब में कहीं भी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नसब में नऊज़ुबिल्लाह सुम्मा नऊज़ुबिल्लाह कहीं कोई नाजायज नुतफा नहीं था। पाकीजा सिलसिला, पाकीजा ज़ुर्रियत, पाकीजा नस्ल। इसीलिए प्यारे नबी ने कहा कि अल्लाह तबारक व ताला ने बाकायदा पूरे अरब में कुरैश का सिलेक्शन किया, कुरैश में से बनू हाशिम का सिलेक्शन किया, और बनू हाशिम में से अल्लाह ताला ने मेरा सिलेक्शन किया। पता चला कि अल्लाह तबारक व ताला अपने नबी, अपने रसूलों और अपने पैगंबरों को जाहिरी और बातिनी खूबियों से नवाजता है। ये बात याद रहे, इस दुनिया में जितने भी पैगंबर आए, जितने भी रसूल आए, जाहिर के एतबार से भी और बातिन के एतबार से भी अंबिया बहुत ही हसीनो जमील हुआ करते थे, बड़ी खूबियों के मालिक हुआ करते थे। सिर्फ हसब के एतबार से नहीं, नसब के एतबार से नहीं, जाहिरी जसामत के एतबार से अंबिया बेऐब हुआ करते थे। अंबिया के अंदर कोई ऐब नहीं हुआ करता था, और अंबिया जाहिर के एतबार से, शक्लो सूरत के एतबार से भी बड़े हसीनो जमील हुआ करते थे।
ये यूसुफ अलैहिस्सलाम हैं जिन्हें खुद प्यारे नबी ने कहा मेराज की रात मैंने यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखा कअन्नहु उतिया शत्रल हुस्न, मुझे ऐसे लगा कि दुनिया का आधा हुस्न जमाल उन्हें दे दिया गया है। और खुद प्यारे नबी, हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितने हसीनो जमील थे, कितने हसीनो जमील थे। साहबी रसूल फरमाते हैं कि एक मर्तबा जब 14वीं रात का चांद अपनी रोशनी बिखेर रहा था, रौनक बिखेर रहा था, और सारे आसमान पे उसके हुस्न और जमाल का नजारा जो है देखने को मिल रहा था, और इधर आफ्ताब रिसालत यानी जमीन पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुर्ख जोड़ा पहने हुए थे। सहाबी कहते हैं एक चांद आसमान पे था, एक चांद जमीन पे था, जमीन पे आफ्ताब रिसालत नबी की शक्ल में और आसमान पर 14वीं रात का चांद, इसका हुस्न और जमाल भी मैं देख रहा था, उसका हुस्न और जमाल भी मैं देख रहा था, मैं कभी चांद को देखता कभी नबी के चेहरे को देखता। यह फैसला करने के लिए कि कौन ज्यादा हसीनो जमील है, सहाबी कहते हैं काफी देर दोनों के चेहरे को गौर करने के बाद मुझे मजबूर होकर फैसला करना पड़ा कि आफ्ताब रिसालत 14वीं रात के चांद से ज्यादा हसीनो जमील है। सलावतुल्लाह वसलाम अली पैगंबर, हर पैगंबर, हर रसूल को अल्लाह तबारक व तआला जाहिरी और बातिनी खूबियों से नवाज कर दुनिया में भेजता है। ताकत कितनी थी जानते हैं आप जी? प्यारे नबी को कुव्वत कितनी थी, ताकत कितनी थी? हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कुन्ना नतहद्दसु अन्नहु उतिया कुव्वत 30 रजुला। हजरत अनस फरमाते हैं हम सहाबा आपस में बात कर लेते थे कि अल्लाह ताला ने हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 30 आदमियों की कुव्वत दे रखी है, 30 आदमियों की कुव्वत। अरब का एक बहुत मशहूर पहलवान था, रुकाना पहलवान, उसकी तारीख थी कि उसने कुश्ती में किसी ने उसको पछाड़ा ना था, कुश्ती में उसने हमेशा फतह पाई थी। किसी ने रुकाना पहलवान को कुश्ती में हराया हो कोई सबूत ना था, लेकिन प्यारे नबी से जब वो मुकाबला करने के लिए आया ये रुकाना पहलवान को प्यारे नबी ने पछाड़ के रख दिया। देखो पैगंबर के अंदर, और ये अल्लाह के तमाम पैगंबरों में, जाहिरी और बातिनी खूबियां और कमालात से नवाज कर अल्लाह ताला पैगंबरों को भेजता है। खंदक के मौके पे मदनी जिंदगी में हम पढ़ेंगे गजवे खंदक के मौके पर एक बहुत बड़ी सहाबा खुदाई कर रहे हैं जमीन की, बहुत बड़ी चट्टान आ गई, बहुत बड़ी चट्टान, सहाबा फोड़ने की कोशिश कर रहे हैं चट्टान नहीं फूट रही है। प्यारे नबी के पास अर्ज किया अल्लाह के नबी वो चट्टान आ गई हमसे फोड़ी नहीं जा रही है। प्यारे नबी कुदाल लेकर आगे बढ़े और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जरब लगाई, आपके जरब से चट्टान के टुकड़े टुकड़े हो गए। तीन जरबें आपने लगाई, तीन मार आपने मारी और हर जरब पर चट्टान के टुकड़े होते थे। कहना यह कि जब अल्लाह ताला ने हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हसब व नसब के एतबार से बहुत ऊंचा बनाया तो ये कमाल और खूबी सिर्फ हसब व नसब की हद तक नहीं, अल्लाह अपने पैगंबरों, अपने नबियों, अपने रसूलों को इसी तरह से जाहिरी बातिनी खूबियों से नवाज कर भेजता है। और हजरात ये पहली बात थी आपकी विलादत और पैदाइश के हवाले से कि नसब के एतबार से आप बहुत ऊंचे थे। दूसरी बात जो आपकी विलादत और पैदाइश के हवाले से बहुत ही ज़्यादा काबिल ज़िक्र है वो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यतीमी। आप पैदा हुए तो यतीम पैदा हुए, आप अभी मां के पेट में थे कि आपके वालिद दुनिया से चल बसे, मां ने आपकी परवरिश की और मां अभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ 6 साल के हुए कि मां आमीना भी इस दुनिया से चल बसी। प्यारे नबी यतीम हुए और यतीम पैदा हुए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यतीमी क्या मैसेज देती है, क्या पैगाम देती है? याद रखो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यतीमी का सबसे पहला मैसेज और सबसे पहला पैगाम ये है कि अगर खुदरत दुनिया में किसी बच्चे को यतीम करती है तो ये ना कहो कि खुदरत उस पर जुल्म कर रही है,
क्योंकि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सबसे प्यारे बंदे, इस जमीन पर जितने इंसान जन्म लिए और क़ियामत तक जितने इंसान जन्म लेंगे, अल्लाह के नज़दीक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा प्यारा और महबूब कोई इंसान नहीं, कोई बंदा नहीं। अल्लाह ताला ने अपने सबसे प्यारे बंदे, सबसे महबूब बंदे को जब यतीम बनाया है, तो फिर ये क़ियामत तक आने वाले यतीमों के लिए एक बहुत बड़ा एजाज है। क़ियामत तक जितने बच्चे इस उम्मत के यतीम होंगे, उनके लिए एक एजाज है कि उनके इमाम कौन है। इमामुल अंबिया उनके इमाम हैं, इमामुल अंबिया यतीम रह चुके हैं। तो लिहाजा कुदरत को इल्ज़ाम ना दो, ये ना कहो कि कुदरत ने फलां के वालिदैन को लेकर नऊज़ बिल्लाह सुम नऊज़ बिल्लाह जुल्म किया है, इसलिए कि कुदरत ने, अल्लाह ने अपने सबसे महबूब बंदे को यतीम बनाया। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने जो यतीम बनाया, उसके पीछे एक फलसफा, एक हिकमत यह भी समझ में आती है कि अल्लाह ने आपको इसलिए यतीम बनाया, अल्लाह की मशीयत यह हुई कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बचपन ही से अल्लाह की तरबियत में रहें। माँ बाप की तरबियत नहीं चाहिए, माँ बाप की तरबियत, क्योंकि आप अल्लाह के रसूल हैं, आपको रसूल बनना था, आपको पैगंबर बनना था, और उसके लिए जो तरबियत चाहिए थी, कुदरत ने चाहा कि ये मेरा बंदा बचपन ही से खालिस मेरी तरबियत में रहे। और हजरात, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यतीमी का एक और मैसेज और एक पैगाम, वो क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यतीमी ये मैसेज और पैगाम भी देती है कि दुनिया में जो बच्चे यतीम होते हैं, आगे चलकर वो बहुत बड़े बनते हैं। ये बात याद रखिए, दुनिया में जो बच्चे यतीम होते हैं, बचपन में जो यतीम होते हैं, उनमें से बहुत सारे आगे चल के बहुत बड़े बनने वाले होते हैं। क्यों जानते हैं? देखिए, एक यतीम की परवरिश और एक वो बच्चा जिसके माँ बाप होते हैं, दोनों की परवरिश में जमीन आसमान का फर्क रहता है। जिस बच्चे के माँ बाप हैं, वो बच्चा बड़े नाजो न्याम में पलता है, बड़े नखरों में पलता है। वो खुद खाता नहीं, माँ बाप खिलाते हैं। वो खुद नहाता नहीं, माँ बाप नहलाते हैं। वो खुद पहनता नहीं, माँ बाप पहनाते हैं। जिस बच्चे के सर पे माँ बाप का साया है, वो हर काम के लिए माँ बाप की तरफ देखता है, उसकी नज़रें माँ बाप की तरफ उठती हैं। इसके मुकाबले में जो यतीम होता है, बचपन ही से एक तरह का एहसास है महरूमी, मेरा बाप नहीं है, मेरी माँ नहीं है। नतीजे में जो यतीम होता है, वो अपना काम बचपन से आप करने की कोशिश करता है। वो खुद खाने की कोशिश करता है, वो खुद नहाने की कोशिश करता है, वो खुद पहनने की कोशिश करता है। नतीजे में यतीम के अंदर एक ऐसी खुद एतमादी पैदा होती है कि जो खुद एतमादी आपको उस बच्चे के अंदर नजर नहीं आएगी जिस बच्चे के सर पर माँ बाप का साया मौजूद है। ये बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है जो यतीमों की जिंदगी में नजर आता है। आप एक 10 साल का बच्चा, एक जो यतीम रहा, एक जो माँ बाप के जेर साया पला, दोनों की मामूलात जिंदगी में, दोनों के एतमाद और दोनों के कॉन्फिडेंस को लेकर देखो। यतीम के अंदर जो एतमाद और जो कॉन्फिडेंस रहेगा, वो उस बच्चे के अंदर नहीं रहेगा जिसके सर पे माँ बाप का साया होता है। पता चला, कुदरत के फैसले बड़े हकीमाना होते हैं। कोई कुदरत को इल्ज़ाम ना दे कि अल्लाह ताला ने उस बच्चे के माँ बाप को ले लिया, इस मासूम के माँ बाप को उठा लिया। कोई कुदरत को इल्ज़ाम ना दे कुदरत के। और जैसे मैंने कहा, हिस्ट्री पढ़िए आप, तारीख पढ़िए, तारीख बताती है कि दुनिया की जो अजीम हस्तियाँ गुजरी हैं, बड़े बड़े अहले इल्म, उनमें से बड़ी तादाद यतीमों की रही है, यतीमों की रही है। उनके बाप बचपन में चले गए, उनकी माओं ने उनकी तरबियत की, परवरिश की, और सुभान अल्लाह इल्म व अमल के आला मेयार तक उन्हें पहुँचाया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यतीमी ये सब पैगामात अपने अंदर रखती है। ये दूसरी बात थी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश और विलादत के हवाले से काबिले ज़िक्र थी। तीसरी बात कि अरबों का मामूल था कि अरब अपने नन्हे मासूम बच्चों को बचपन में रज़ात के लिए देहाती औरतों के हवाले करते थे। रज़ात यानी दूध पिलाने के लिए देहाती औरतें जो देहात से आती थीं,
और अरबी इस्तर ये इसलिए करते थे कि बच्चा जब देहाती औरत का दूध पिएगा उसके अंदर देहात की सारी खूबियाँ आएंगी, वो सेहतमंद होगा, वो तंदुरुस्त होगा, वो शुजा होगा, वो बहादुर होगा, वो जवान मर्द होगा। आप जानते हैं कि शहरी ज़िंदगी के मुकाबले में देहात की बड़ी खूबियाँ और बड़े कमालात होते हैं। अरब के लोगों का मामूल था अपने बच्चों को बचपन में माएँ जो शहरों में रहा करती थीं अपना दूध पिलाने के साथ देहाती औरतों के हवाले करती थीं, और ये सआदत आफ्ताब रिसालत को दूध पिलाने की ये सआदत हलीमा सादिया को हासिल हुई जो बनू सअद की एक दाइया थी। हलीमा सादिया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ले गईं, उन्हें नहीं मालूम कि उनकी गोद में जो बच्चा पल रहा था ये कितनी अजीम शख्सियत थी, ये कितनी अजीम हस्ती थी, यही वो बच्चा है जो आगे चलकर अल्लाह का आखिरी नबी और अल्लाह का आखिरी रसूल बनने वाला है। ताहम हलीमा सादिया उन्होंने कुछ निशानियां तो जरूर देखी। जब से उन्होंने प्यारे नबी को गोद लिया, खुद हलीमा सादिया का बयान है, जब मैं अपने शोहर और अपने देहात की औरतों के साथ हम बच्चों को ढूंढने के लिए निकले थे कि कहीं कोई बच्चा मिल जाए, सबसे कमजोर मेरी ऊंटनी और मेरी ऊंटनी में सबसे कमजोर मेरी गधी, गधी पर आए थे सवार होकर, सबसे कमजोर मेरी गधी, मेरी सवारी, और वो कहती है मेरी गोद में खुद मेरा बच्चा पल रहा था और उसके लिए खुद ना काफी थी गिजा जो मुझसे उसे मिल रही थी उस बच्चे को। लेकिन जैसे ही प्यारे नबी को उन्होंने गोद लिया, वो फरमाती हैं हैरत अंगेज तब्दीलियां मैं दिन ब दिन देखने लगी। एक तो वापसी में हमारी गधी इतनी तेज रफ्तारी से चलने लगी कि काफिले के सारे लोग हैरानी से देखने लगे, और दूसरे गिजा जो मेरे बदन से निकल रही थी पहले सिर्फ मेरे बच्चे के लिए नाकाफी हो रही थी, अब मेरा बच्चा भी पेट भर के पी रहा था और ये बच्चा भी पेट भर के पी रहा था जिस बच्चे को मैंने गोद लिया है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हलीमा सादिया के घर परवरिश पाने लगे। वहां एक वाकया पेश आया, जब आप हलीमा सादिया के घर परवरिश पा रहे थे वहां एक वाकया पेश आया। जब आपकी उम्र 4 साल की थी और आप हलीमा सादिया के बच्चों के साथ खेल रहे थे, वाकया ये हुआ कि आसमान से फरिश्ते तशरीफ लाए, जिब्रील अमीन तशरीफ लाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 4 साल की उम्र के थे और हलीमा सादिया के बच्चों के साथ खेल रहे थे, जिब्रील अमीन ने पकड़कर आपको लिटाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीना चीरा, इंसानी तारीख का पहला ऑपरेशन। हाँ, इंसान आज सीना चीर रहा है, आज से 1400 साल पहले कोई सोच भी नहीं सकता था कि इंसान का सीना चीरा जा सकता है। आज एक एक अस्पताल में रोजाना कितने सीने चीरे जा रहे हैं। 1400 साल पहले जिब्रील अमीन आए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 4 साल के, आपको लिटाया, आपका सीना चीरा गया और आपके दिल को निकाला गया। सोने का तश्त और जमजम का पानी जो लाया गया था उससे आपके दिल को धोया गया। हलीमा सादिया के बच्चे देख रहे थे, बहुत परेशान हुए, फौरन गए और अपनी माँ से कहा कि माँ हमारा जो हाशिमी भाई है उसके साथ अजीबोगरीब वाकया पेश आया, कोई आए उसको लिटाए, उसको चीर दिए। हलीमा सादिया परेशान होकर आई, उस वक्त तक फरिश्ते अपना काम करके जा चुके थे और प्यारे नबी 4 साल का बच्चा, प्यारे नबी सल्लल्लाहु वसल्लम अलैहि, आप हैरान परेशान खड़े हुए थे। हलीमा सादिया ने कहा बेटा क्या हुआ तुम्हारे साथ? प्यारे नबी ने कहा कुछ नहीं मालूम, कोई आए उन्होंने मुझे लिटाया, मेरे साथ कुछ किए और चले गए। हजरत जानते हैं इसको कहा जाता है वाकियाए शक सदर, वाकियाए शक सदर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने को चीरने का वाकया। और ये वाकया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जिंदगी में राजे कौल के मुताबिक 2 मरतबे पेश आया। 2 मरतबे ऐसा हुआ कि आसमान से फरिश्ते आए, मलाइका आए, आपके सीने को चीरा गया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल को जमजम के पानी से और जन्नत से लाए हुए तश में धोया गया।
एक तो इस वक्त जब आप 4 साल के थे, और एक जब इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे इसरा और मेराज की रात, जब इसरा और मेराज का सफर पेश आया, आसमान पर ले जाने से कबल फरिश्तों ने उस वक्त भी आपके साथ ये ऑपरेशन किया था। और हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह ने कहा करते थे, मुस्लिम शरीफ की हदीस है, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े होने के बाद भी मैं आपके सीने में वो जो टाके फरिश्तों ने डाले थे सिया गया तो उसके निशानात को देखा करता था। सही मुस्लिम की हदीस है। सवाल यह है, ये क्यों हुआ ऐसा? 4 साल की उम्र में आपका सीना चीरा गया, आपका दिल निकाला गया और उसको जमजम के पानी से धोया गया। क्या फलसफा है, क्या हिकमत है, क्यों इस तरह से किया गया? ये जानते हैं असल में क्या चीज है? ये दरअसल कुदरत की जानिब से एक इंतजाम था। किस चीज का इंतजाम? प्यारे नबी के दिल को जमजम के पानी से धोकर, जन्नत से लाए हुए तश में धोकर, आपके दिल के अंदर एक ऐसी रूहानी ताकत अता की गई कि जिससे शैतान और शैतानी ताकतें आप पर काबू ना पा सकें, और आपका किरदार बेदाग रहे, आप कैरेक्टर के एतबार से, अखलाक के एतबार से बिल्कुल बेदाग रहे। ये क्यों किया जानते हैं? देखो, हमारे नबी को नबूवत कितने साल में मिली? 40 साल में मिली। जब आप उम्र के 40वें साल में थे, नबूवत 40वें साल में मिली, नबी 40 साल की उम्र में बनाए गए, और 40 साल तक का ये मरहला प्यारे नबी को उस समाज में, उस सोसाइटी में गुजारना था जहां कदम कदम पे कुफ्र है, जहां कदम कदम पे शिर्क है, जहां कदम कदम पे बद अखलाकी है, जहां कदम कदम पे जुल्म है। ये 40 साल प्यारे नबी के आगे चैलेंज था कि किस तरह वो अपने कैरेक्टर को बेदाग रख सकें। कुदरत ने, अल्लाह तबारक व ताला ने ये 4 साल की उम्र में आपके दिल को धोकर आपको वो रूहानी ताकत अता की, जिस ताकत के बल पर इस 40 साल के मरहले में प्यारे नबी ने हमेशा शैतानी ताकतों का मुकाबला किया। और कभी ऐसा नहीं हुआ कि शैतान आप पे गालिब आया हो, कभी ऐसा नहीं हुआ। 40 साल की पूरी हिस्ट्री पढ़ लो, किसी बुराई में प्यारे नबी ने उनका साथ दिया हो कोई सबूत नहीं मिलेगा। मक्के वालों का साथ, कभी भूल कर कुफर हुआ हो आपसे नऊज बिल्ला, कभी भूल कर शिर्क हुआ हो आपसे नऊज बिल्ला, कभी भूल कर आपसे कोई गलत काम होना, कभी नहीं हुआ। कुदरत की जानिब से जो इंतजाम हो गया था अब मौजिज़ा शक सदर के जरिए से। इसीलिए इसी मफहूम को प्यारे नबी ने एक हदीस में फरमाया था कि मा मिनकुम मिन अहद इल्ला वक़द वुक्किला बिही क़रीनुहु मिनल जिन व क़रीनुहु मिनल मलाइका। प्यारे नबी ने कहा कि देखो, तुम में से हर शख्स के साथ, तुम में से हर शख्स के साथ एक फरिश्ता लगा हुआ है और एक जिन लगा हुआ है। हर शख्स के साथ एक फरिश्ता लगाए, एक शैतान लगाए, जिन लगाए। फरिश्ता खैर का हुक्म देता है और जिन बुराई का हुक्म देता है। सहाबा ने पूछा, ऐ अल्लाह के नबी, क्या आपके साथ भी जिन लगा हुआ है? फरिश्ते तो हैं ही आपके साथ, बुराई का हुक्म देने वाला जिन शैतान जैसे दूसरों के साथ लगा है, क्या आपके साथ भी लगा हुआ है? प्यारे नबी ने कहा कि हां, मेरे साथ भी लगा हुआ है। लेकिन क्या कहा? लेकिन अल्लाह आननी अलैह, लेकिन उस शैतान के मुकाबले में अल्लाह ताला ने मेरी मदद की है। उस शैतान के मुकाबले में अल्लाह ने मेरी मदद की है। फअस्लम, अब वो लाख कोशिश कर ले, मैं हमेशा उसके शर से, उसकी बुराई से बच जाता हूं। वो कभी मुझ पे गालिब नहीं हो सकता, वो कभी मुझ पे हावी नहीं हो सकता। फअस्लम, क्योंकि अल्लाह ने मेरी खास मदद की है। ये मदद कैसे हुई? यही कुदरती इंतजाम, यही कुदरती इंतजाम जो अल्लाह ताला ने बचपन में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 4 साल की उम्र में मौजिज़ाए शक्के सदर के जरिए से किया। क्यों किया? ताकि आप नबी बनने के बाद
मक्के वालों के सामने ये चैलेंज कर सकें, फ़कद लबिस्तु फीकुम उमरन मिन क़ब्लिही, ऐ वो लोगो मैं वही मोहम्मद हूँ जिसे 40 साल तक तुम सादिक और अमीन कहते रहे, मैं वही मोहम्मद हूँ जिसे 40 साल तक तुम अपनी सोसाइटी का सबसे अच्छा इंसान मानते रहे, मैं वही मोहम्मद हूँ कि जिसकी किताबें ज़िंदगी के 40 वर्क़ तुम्हारे सामने खुले हुए हैं, कोई एक कमजोरी बता दो, कोई एक काला धब्बा दिखा दो मेरे कैरेक्टर पर, ये चैलेंज प्यारे नबी कर सकें। और 40 साल के होने के बाद ये चैलेंज आपने मक्के वालों से किया, और मक्के वाले आपके कैरेक्टर आपके अखलाक में कहीं कोई काला धब्बा नहीं दिखा सके, क्यों? खुदरत ने यह इंतजाम किया 4 साल की उम्र में मौजज़ा शक सदर के जरिए से। इससे क्या सबक मिलता है? दावत व तबलीग से जो लोग ताल्लुक रखते हैं दावत व तबलीग के मैदान से, उन्हें इस बात का सबक मिलता है कि याद रखो कामयाब दाई वो है, कामयाब मुबल्लिग वो है कि जो जबान से पहले अपने अमल के जरिए से दावत देता हो। दाई को अपने कैरेक्टर में अपनी अमली जिंदगी में पाक साफ रहना है, शफाफ रहना है, बेदाग किरदार का हामिल रहना है। ऐसा ना हो कि हम दूसरों को दावत दे रहे हैं और वो सामने वाला कहे तुम वही हो कि इतने झूठ तुमने कहे हैं, तुम वही हो इतनी गालियां तुमने दी हैं, तुम वही हो इतने धोखे तुमने दिए हैं। ऐब है दाई के लिए, दाई बेदाग सीरत का हामिल हो, बेदाग जिंदगी का हामिल हो। आज हम इसी पर इक्तफा करते हैं। बकिया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के मराहिल हम इंशाअल्लाह आने वाले कल के दर्स में सुनेंगे। कल के दर्स में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बकरियां चराई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शाम का सफ़र जहां बुहैरा राहिब से मुलाकात हुई और उस हवाले से जो बहुत कुछ वाकियात पेश आए, फिर हिल्फुल फजूल में आपकी शिरकत, इन तमाम मौजूआत पर कल इंशाअल्लाह हम रोशनी डालेंगे। आज हम इसी पर इक्तफा करते हुए अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि रब्बुल आलमीन हम सब के आप सब के मिल बैठने और जमा होने को शरफ़ कबूलियत से नवाजे। आमीन। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।